해결아, 해결아, 해결아. 엄마 그래요. 해결아. 내게 나한테 고구나 새끼 예시끼가 뭐 구구데카 뭐 부구데카 뭐 마그데카 뭐 고구나 뭔디카 뭔디 뭔디 예쁘다 예쁘다 아 엄마 그래 근데 애가 타쿠로 아메 타쿠 거의 보고 말이 걸 아메 타쿠 와 뛰어도 뛰어도 말도 하나 세 그래 아메 타쿠 근데 애가 뭐 건데 एकता खाई थी ये मो डांडी बाय बाय गोला मो डांडी कुना ये मो डांडी ये देख हाँ तब चल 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 बाय गो बाय हाँ मैं बाय करने मैं बाय करने हाँ तो मैं खीरा पीते हाँ तो मैं खीरा पीते वो वीडियो बने आप अबे गुनो खीरा पीवे वीडियो बनो चाहती मैंने जो पोटू जा दांशु